Hello guys, welcome back to my YouTube channel. I hope you guys are doing good. बहुत दिनों से मैंने कोई वीडियो अपलोड नहीं किया था. So here I am. I have bought this Creta ORVM auto folding relay. This one is the relay. You can see. Today I'll explain you the wiring diagram of Creta relay. It will work with Creta, Seltos, i20, Venue. जितने भी Hyundai इसके और Kia के कार है, it will go. You can see the relay. ये ऐसे नहीं आई थी. मैंने पूरा I'll show you the photo of the wiring. I'll show you the photo of the relay जो मैंने ख़रीदा था. मैंने इसे डिसमेंटल कर दिया है. Now I'll explain you all the wiring of this relay. इसमें टोटल 9 वायरिंग्स आती हैं. First one you can see is the white, second is pink, third is brown, then fourth is red, fifth is blue, sixth is green, seventh is yellow, eighth is black and ninth is violet. ये रिले बेसिकली क्रेटा, सेल्टॉस, i20, वेन्यू, किया की सोनेट उस सब में वर्क करेगी. दिस इज़ फॉर ऑटो फोल्डिंग ORVMs. Now I'll explain you the wiring diagram of this relay and how it works. रिले में बेसिकली 9 वायरिंग है. इसमें से वो मैंने बता दी. फर्स्ट इज़ वाइट, सेकंड इज़ पिंक, थर्ड इज़ ब्राउन, फोर्थ इज़ रेड, फिफ्थ इज़ ब्लू, सिक्स्थ इज़ ग्रीन, सेवन्थ इज़ येलो, एट्थ इज़ ब्लैक एंड नाइन्थ इज़ वॉलेट. तो अभी वो वर्क कैसे करती है. जो उसमें से ऊपर की वाइट वाली वायर है वो मिरर लॉक की है. पिंक इज़ ऑफ स्विच लॉक अनलॉक नेगेटिव, ब्राउन इज़ स्विच लॉक अनलॉक पॉजिटिव, रेड इज़ एक्सेसरीज और इग्निशन, ब्लू इज़ डोर अनलॉक, ग्रीन डोर लॉक, येलो बैटरी 12 वोल्ट पॉजिटिव, ब्लैक ग्राउंड, वॉलेट मिरर अनलॉक. ये है क्रेटा का मिरर. इसमें से दिस इज़ फॉर क्रेटा SEX नाइट एडिशन. जितने भी है उसमें ऑटो एडजस्टिंग आते हैं, ऑटो फोल्डिंग नहीं आते. तो हमें 4 वायर सरपास करनी होगी मिरर टू मिरर. उसमें से फर्स्ट वायर जो जाएगी वो मिरर लॉक की, जो इसकी है वाइट वाली वायर, वो जाएगी. सेकेंड वायर विल गो टू मिरर अनलॉक जो वॉलेट वाली वायर है. थर्ड वायर बैटरी की जाएगी, येलो वाली वायर. एंड फोर्थ वायर पडल लैम्प की जाएगी जो आपके ए पिलर पे होती है नेगेटिव, दैट विल बी येलो इन कलर. और अभी स्विच की बात. क्रेटा में जो स्विच यूज़ होता है उसमें 2 वायर डालनी होती हैं. एक सेकंड वाली वायर जाएगी यहाँ से जो है पिंक स्विच लॉक अनलॉक नेगेटिव, और 7 जाएगी येलो, वहाँ से कनेक्शन करना होगा बैटरी की 12 वोल्ट. डायरेक्ट बैटरी का वायर देना है हमें क्रेटा के स्विच में. क्रेटा और सेल्टोस, और क्रेटा में बहुत सारी क्रेटा में वेन्यू का स्विच लगता है तो उसमें 3 वायर डालनी होगी. एक पिंक लॉक अनलॉक पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों डालनी होगी, नेगेटिव एंड पॉजिटिव, और 7th एक येलो डालनी होगी. 3 वायर इसमें जाएगी और इसमें जाएगी 2 वायर. क्योंकि जो क्रेटा का स्विच है वो सिर्फ नेगेटिव पे काम करता है और वेन्यू का स्विच नेगेटिव पॉजिटिव दोनों पे काम करता है. ये रिले में नेगेटिव पॉजिटिव दोनों आते हैं. तो एक ही रिले से हमें वेन्यू का भी स्विच यूज़ कर सकते हैं, क्रेटा का भी स्विच यूज़ कर सकते हैं. मैंने जो वायरिंग ली थी वो मैंने वेन्यू के स्विच वाली ली थी, इसलिए मैंने इसे पूरा डिसमेंटल कर दिया. यू कैन आई विल शो यू द कपलर. यू कैन सी दिस कपलर. यहाँ पे ये तो मैंने ऐसे ही पिन लगाया. आई विल रिमूव दिस. ये जो है यहाँ पे कंपनी से आया हुआ सॉकेट लगता है, और ये वेन्यू की स्विच है. इसमें से अभी 3 वायर ओपन है. यू कैन सी दिस 3 वायर्स, ब्राउन, पिंक एंड येलो. येलो में जाएगा येलो वाला वायर बैटरी का जो डायरेक्ट है. पिंक में जाएगा नेगेटिव वाला वायर स्विच लॉक अनलॉक का, और ब्राउन में जाएगा पॉजिटिव वाला वायर. यू कैन सी दिस वायर. और यहाँ पे वेन्यू की स्विच डायरेक्ट लग जाएगी. बट हमें वेन्यू की स्विच नहीं लगानी थी, क्रेटा की स्विच लगानी थी, इसलिए ये मैंने रिमूव कर दिया. ये कपलर मैंने रिमूव कर दिया. हमारे जो ओरिजिनल कपलर आता है क्रेटा में जो यहाँ पे लगेगा उसमें ही यू कैन सी द पिन. नीचे वाले रो में सेकेंड नंबर का पिन में हमें 12 वोल्ट की वायर देना, येलो वाली.
जो ओ इसमें ब्लैंक है वैसे ही क्रेटा के इसमें भी ब्लैंक आएगा, तो उसमें हमें सेकंड नंबर पे 12 वोल्ट की और फोर्थ नंबर पे पिंक वाली स्विच लॉक अनलॉक की नेगेटिव वाली देनी होगी। इस तरीके से हमारा क्रेटा और सेल्टोस के स्विच में ORVM काम करेगा विद दिस रिले। यही रिले होती है, एक ही रिले होती है, इसकी वायरिंग मैंने आपको समझा दी। और मिरर के लिए 4 वायर हमें बाईपास करने होंगे फ्रॉम मिरर लेफ़्ट टू राइट और राइट टू लेफ़्ट, वॉट एवर यू वांट टू डू। उसमें से जो वॉलेट वाली वायर जाएगी फर्स्ट, सेकंड जाएगी वाइट, थर्ड जाएगी येलो और फोर्थ जाएगी वाइट विथ ब्लैक स्ट्रिप जो पटल लैम्प की होगी। ये वायरिंग डायग्राम आपको यूट्यूब पे वायरिंग कनेक्शन आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा। और नेक्स्ट वीडियो में मैं वायरिंग कनेक्शन के साथ इंस्टॉलेशन भी दिखाऊंगा अपने क्रेटा में। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। प्लीज़ like my video and subscribe to my channel. Thank you.